तो हेलो गाइस, जैसा कि मैंने आपको बोला था मैं मंडे को अनबॉक्सिंग का वीडियो भेजूँगा एक चीज़ का। वो आ चुकी है स्पेशल चीज़। आपको अभी खोलते से पता चल जाएगा। इसे खोलते हैं, हाँ यहाँ से। वही जैसे कि देख सकते हैं ऑर्डर आ गया है। कुछ कचरे पड़े हुए हैं अंदर। ओके, बस यही था। ठीक है, ये आप बिल देख सकते हैं। सोल्डरिंग किट है। और ये अभी खोलने जा रहा हूँ मैं। ये आ गया सोल्डरिंग वायर, सोल्डरिंग स्टैंड, सोल्डरिंग पेस्ट, क्या बोलते हैं, चिमटा बोलते हैं इसे, शायद चिमटा। ये डिस सोल्डरिंग वायर है। इसका यूज़ बताऊंगा अगर कभी टाइम मिला तो। इसका यूज़ तो मुझे भी नहीं मालूम, बस आ गया सो आ गया, ले लिया मैंने भी। ये सोल्डर है, देख सकते हैं आप। कौन सी कंपनी का है, थर्मो कुछ तो भी था कंपनी का नाम, लेकिन ये कंपनी दूसरी दिख रही है मुझे। जो भी वो कंपनी का नहीं, सोल्डर आ गया, मुझे सोल्डर चाहिए था बस। और ये रहा आखिरी में कटर। इसको खोल के बताता हूँ मैं आपको। अच्छे से कट करता हूँ। ये आ गया। ये 50 रुपये का मिलता है वैसे मार्केट में, हमें सस्ते में गिरा है थोड़ा। जैसे कि आप देख सकते हैं, इसकी स्प्रिंग की क्वालिटी थोड़ी लो दिख रही है मुझे, फिर भी ठीक है। वायर कट जाते हैं इससे आराम से, कुछ नहीं हो। इधर ये स्टैंड है, स्टैंड को कैसे फिट करते हैं मैं आपको बताऊंगा। इसे कुछ इस तरह से कुछ फिट करते हैं इसे। ये गरम सोल्डर से किसी जलना नहीं चाहिए, इसलिए यूज़ आता है ये। वैसे मुझे बहुत सस्ते में गिर गया है। मुझे जो हिसाब से लगता है कि महंगा आना चाहिए, वो हिसाब से बहुत सस्ते में गिर गया है ये। ऐसा रख सकते हैं इसे, मुझे भी नहीं मालूम अभी परफेक्ट कैसे रखते हैं। ऐसा कुछ तो भी रखते हैं। और चिमटा शायद वायर भी पकड़ के इसे आराम से लगाने के लिए देता है। ये ऐसा सोल्डरिंग पेस्ट, ये शायद वायर को जल्दी पिघलने के लिए या शोल्डर के जो टॉप है उसे अच्छा रखने के लिए यूज़ होता है। ये डिस सोल्डरिंग वायर, जैसे कि मैंने आपको बताया, डिस सोल्डरिंग वायर या सोल्डरिंग पे आप ऐसे रख के आप सोल्डरिंग निकाल सकते हो, उसके लिए यूज़ होता है। ये बहुत कम आया है, बहुत कम आता है ये। इसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा होती है वो हिसाब से, और यूज़ भी ज़्यादा नहीं करना पड़ता है। एक बार क्लीन कर ली तो हो भी जाता है शायद ये। इसका यूज़ मुझे देखना पड़ेगा, इसका यूज़ तो मुझे भी नहीं मालूम। तो ये था हमारा वीडियो। इसमें टोटल 1
2 3 4 5 6 7 आइटम आए हैं और ये 9वां सॉरी 8वां। तो टोटल 8 आइटम्स आए हैं इसके अंदर। और इनमें से जो मोस्ट इम्पोर्टेंट आइटम है वो ये है सोल्डर और ये भी इम्पोर्टेंट हो सकता है, बट ये 2 सबसे इम्पोर्टेंट है सोल्डरिंग के लिए। मैं आपका इसका यूज़ भी बताऊंगा आपको, पर अभी थोड़ा मुझे सीखना पड़ेगा इसे। तो धन्यवाद। जैसा कि मैंने बोला था, ये वीडियो पे अगर मुझे 100 लाइक्स मिल जाते हैं तो मैं गिव अवे करूँगा ओप्पो A9 का, जो कि नया बॉक्स है। मैंने आपको मेरी पिछली वीडियो में बॉक्स पूरा नया बताया था। तो धन्यवाद दोस्तों।